मुझे यकीन है कि आपने खबर सुनी होगी। एक आदमी ने छींक रोकी और अस्पताल पहुंच गया। अजीब लगता है ना? जब आप छींक रोकते हैं तो वो सारा प्रेशर कहीं और नहीं जा पाता। इससे आपके कान का पर्दा फट सकता है, आपके गले को चोट लग सकती है, या यहां तक कि ब्लड वेसल्स भी फट सकती है। आपका शरीर जर्म्स से छुटकारा पाने के लिए छींकता है, तो उसे बाहर निकलने दें। अगली बार जब आपको लगे कि छींक आने वाली है तो एक टिश्यू लें और सेफली छींकें। मुझ पर भरोसा करें, आपकी नाक और आपका शरीर आपको थैंक यू कहेगा।